कितनी गर्मी है यार। ऐसे क्या दिख रही है? अच्छी। दीदी ने साउंड इफेक्ट तो इतना यूज कर रखा है कि उस पदार्थ की जगह दीदी की नाक की बार आने वाली है। अबे साले। बहन कोल्ड ड्रिंक पिएगी? नहीं पीनी। अरे पी ले। नहीं पीनी। अरे पी पी। तो रहने दो फिर। अरे भाई रहने देना, अगर दीदी को नहीं पीनी कोल्ड ड्रिंक। वैसे भी बिना जुकाम के आधे यूट्यूब को हिला रखा है साउंड इफेक्ट से। अगर सच में जुकाम हो गया तो पूरी धरती पे बवंडर ही ले आएंगी। इतनी अजीब क्यों लग रही है यार? क्योंकि ये गटर का पानी है। अरे बस कर भाई, बकवास भी लिमिट तक ही अच्छी लगती है, लेकिन क्या पता तुम क्रिंज में इतने पागल हो जाओ कि ये सब भी कर लो। छी। अब जंग तूने शुरू किया है तो खत्म मैं करूंगी। ये वाली नहीं बे, अब देख मैं क्या करती हूँ। हाँ भाई, स्टडी की क्या जरूरत है दीदी को, एक छींक में तो उसी गटर में जाकर पड़ेगा। और इस वीडियो पर लाखों में लाइक है। अगर इस वीडियो पर लाखों में आ सकती है तो हमारी वीडियो पे हजारों में क्यों नहीं आ सकते? तो शो योर पावर बडीज। लव यू।